हेलो सभी को, राधे राधे जी। कैसे हो सब लोग। आज एक दवा बनाने जा रहे हैं खांसी की। बिल्कुल कारगर दवा है और आप लोग भी बना के देखिए, बहुत फ़ायदेमंद है। अभी दिखाएंगे बना के और कितना क्या देना है। बच्चों को भी दे सकते हैं आप, बड़ों को भी दे सकते हैं। बहुत सरल दवा है। और मेरे चैनल में आप नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करना प्लीज़। ये देखिए आप लोग तो जानते होंगे ये क्या है। ये पीपल का पत्ता है। आप ला के घर में छाया में भी सुखा सकते हैं, और या फिर वो जो पड़े होते हैं वहीं सूख सूख के गिर जाते हैं, वो भी ला के और थोड़ा सा पानी से साफ करके धुल के 10 मिनट के लिए रख सकते हैं तो सूख जाता है ये। तो हमने यही किया था ना, रख दिया था तो ये सूख गया है। इसके बाद अभी बना के दिखाते हैं कि कैसे बनेगा, किसके साथ देना पड़ेगा, कितना देना है। ये सब लोग जानते होंगे ना। ये पीपल का पत्ता है। गैस जलाते हैं। गैस जलाने के बाद बस ये पकड़ के आपको धीमा करके और ये पत्ता जला के इसमें रखना होगा। धीमी कर लेना गैस, ज़्यादा तेज ना हो। बस स्टील के बर्तन में रखना। ये इतने सारे हमने वो कर लिए हैं और जला दिए। इसको अभी ठंडा होने देंगे, क्योंकि स्टील का है तो अभी ठंडा हो जाएगा। तब छन्नी की मदद से अब दिखाते हैं अभी कैसे क्या करेंगे, कैसे देना होता है इसको। ये ठंडा हो जाएगा, थोड़ा एक दो मिनट में ठंडा हो जाएगा। ऐसे छानेंगे तो छन्नी भी टूट जाएगी, वो तो गल तुरंत हो जाएगी। ठंडा हो जाएगा उसके बाद दिखाएंगे कैसे छान के कितना देना होगा, कितना। बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है, 2 दिन में आराम मिलेगा। आप प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताना बना के। अगर किसी को भी खांसी आती हो, पुरानी खांसी हो या तुरंत आती हो खांसी, वैसे आने लगे तो 2 दिन दे के देखो, सुबह शाम कितना देना है वो हम बताएंगे। देखिए फ्रेंड, ये भून गया और ठंडा भी हो गया। अब हम इसको बताएंगे। इस छन्नी से वो करना है महीन, कपड़ा से नहीं होगा क्योंकि कपड़े में ये सब चिपक जाएगा। और फिर उसी हिसाब से बनाना। आप जब जैसा आराम मिलेगा तो खुद आप देखेंगी कि बनाना है और देना है। ये बहुत फ़ायदेमंद है, बहुत। क्योंकि हमने देखा है ना करके तो फ़ायदा मिला। हमने सोचा कि आप लोगों को भी शेयर कर दें। ये चीज़ बहुत काम की चीज़ है। और फिर जड़ी बूटी तो वैसे भी अच्छी होती हैं दवाइयों से। तो ये छन्नी से आप छानेंगे, कपड़े से नहीं करेंगे। ये नीचे बहुत कम वो होगा, हाथ से ही बनेगा, चम्मच से नहीं पूरा निकलेगा। और हम तो ढेर बना के रख लेते हैं। 2 दिन दोगे खांसी में तो बस आराम। दूसरे दिन खुद पता चलेगा कि कितना आराम मिलता है। बहुत जल्दी आराम मिलता है इसमें, बहुत जल्दी। और जड़ी बूटियों में वो ताकत होती है कि अच्छी अच्छी दवाइयाँ नहीं काम करती हैं। हमारे यहाँ बहुत खांसी आती थी, यही मैंने बना के दिया, बहुत फ़ायदा मिला, बहुत आराम मिला। अब हम बताते हैं करके दे के कि कितना देना है। ये देखो छोटा चम्मच है, कितना छोटा चम्मच है ये भी पूरा नहीं दे। बच्चा अगर बच्चों को देना है तो बस इतना देना है ये। और बड़ों को देना है तो ये चम्मच, ये छोटा सा चम्मच है। थोड़ा सा खाली रखना बराबर से। और ये भी ज़्यादा ही हो जाएगा लग रहा है। पूरा चम्मच इसमें भी नहीं देना, बड़े लोगों को भी देना है तो इतना देना है ये। और इसमें शहद के साथ देना है।
शहद भी फ़ायदा करेगा इसके साथ। खांसी में शहद ही फ़ायदा करता है, ये भी फ़ायदा करता है, बहुत आराम मिलता है। आप लोग करके देखना और फिर कमेंट में बताना ज़रूर प्लीज़, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। रामबाण दवा है ये, कितनी पुरानी भी खांसी हो तुरंत आराम मिलेगा इससे। और जब ये खाएं तो ठंडा पानी मत पिए, देर से पिए थोड़ा, लेकिन फिर इसके साथ तुरंत कुछ कोई चीज़ न ले। ये लो खा लो। तो देख लिया फ्रेंड, ये ये एक शीशी में भर के, ये तो बंद उसमें डिब्बे, ये तो प्लास्टिक का छोटा सा, कांच की हो तो ठीक है, जैसे शहद की आती कांच की खाली हो तो उसमें भर के रखना, वो ज़्यादा सही रहेगा। और किसी की भी वो घर में खांसी किसी को भी आए सबको तो देखा फ्रेंड्स, ये दवा बनाई जो मैंने, और ये शहद लेना और ये दवा बस उतना ही चम्मच से देना जो हमने बताया है, और बहुत फ़ायदा करेगा। 2 दिन में ही आराम मिलेगा। और बताना ज़रूर प्लीज़ कमेंट करके। और आप सबका प्यार, सबको राधे राधे। प्लीज़ मेरे चैनल को आगे बढ़ाना, आप दिल से आप सबको शुक्रिया।